Thank you very much. अमेरिका आने के बाद पहली बार ऐसा हुआ कि मम्मी का फोन आता है तो डर लगता है। व्हाट्सएप घर परिवार के संबंधों को फोटो शेयर करने के लिए और दोस्तों के साथ में गप लगाने के लिए था। कभी सोचा नहीं था कि ऑक्सीजन और रेमडेसिविर की गुहार के लिए इसका उपयोग होगा। और ये जो जूम पिछले साल से कंपनियों के काम और हम लोगों की हंसी ठिठोली के लिए था, ये सोच के भी मन इतना भारी होता है कि अपने वालों को शायद अंतिम विदाई देने के लिए इसका उपयोग होगा। हम लोग पिछली बार 17 अप्रैल को यहाँ पे मिले थे और 17 अप्रैल और आज 20 दिन के अंदर जैसे पूरी दुनिया बदल गई। मेरे को 16 अप्रैल को ये महसूस हुआ। एक मित्र ने मुझे मैसेज किया कि जेएम ऑक्सीजन की मदद हो सकती है, और मैंने उसे जवाब दिया कि आज थोड़ा बिजी हूँ, मैं कल बात करता हूँ। और मैंने जब 18 तारीख को उसको सिर्फ मैसेज करके ये पूछा कि वो ऑक्सीजन का क्या हुआ, और उसने मेरे को मैसेज किया जेएम पापा नहीं रहे। उस दिन का दिन है और आज का दिन है, और हम सब ऐसे मैसेजेस और ऐसी जिंदगी को जी रहे हैं, और कैसे जी रहे हैं ये हम सबका दिल जानता है। हम सबको यहाँ रहने के बाद ये महसूस हो रहा है कि इस डॉलर की क्या कीमत है, और कई मौकों पे इतना असहाय फीलिंग हुई कि अपने वालों के लिए कुछ नहीं कर पाए। हम सब लोगों ने किसी न किसी को खोया, कई बहुत करीबियों को खोया, और मदद की कोशिशें भी करी, कई लोगों ने कर भी रहे हैं, लेकिन कई बार ऐसा लगा कि पता नहीं कितनी दूर बैठे हैं। हम में से कई जिनके बहुत करीबी चले गए, उनको हमारी बहुत बहुत श्रद्धांजलि। श्रद्धांजलि एक बहुत छोटा सा शब्द है, और उस लॉस को किसी भी तरह से कवर नहीं कर सकता कि जब आप अपने वाले को ना दवाई दिला पाए, ना उसके लिए कुछ कर पाए। ऐसे में फिर हमने सोचा जब आपस में कि जब हम कुछ नहीं कर सकते यहाँ से ज़्यादा, तो हम क्या कर सकते हैं। तो ऐसा लगा कि बड़े बूढ़े कहते थे कि जब जहाँ दवा नहीं पहुँच सकती, वहाँ शायद दुआ पहुँच जाती है। तो ऐसा लगा कि क्यों ना प्रार्थना करें, और शायद सामूहिक प्रार्थना करें मिलके, जो दिवंगत हुए उनकी आत्मा के लिए, जो बीरीव्ड हुए उनके परिवारों के लिए, और आने वाले समय में हम सबके संबल के लिए, बिकॉज हमें नहीं पता कि ये कब परिस्थिति किसके ऊपर आ पड़ेगी। मुझे सोच के भी इतना अजीब लगता है जब इस वीकेंड पे बच्चे अपनी मदर से मदर्स डे की बात कर रहे थे, और मैं सोच रहा था कि इतने कितने हजारों लाखों लोग होंगे अमेरिका में, इंडिया में होंगी। भगवान की इच्छा। खैर, ये
हम लोगों का एक छोटा सा प्रयास है, कुछ डिवोशनल प्रस्तुतियों का, और जो लोग पेश कर रहे हैं वो भी सब अपने फ्रेंड्स ऑफ एमपी परिवार के सदस्य हैं। उनकी भी जिंदगियों में कुछ न कुछ ऐसे घाव हुए हैं, तो उसको एक म्यूजिकल परफॉर्मेंस की तरह सिर्फ भावना से लीजिए, भावना से उसमें तल्लीन होइए। और छोटी सी ये प्रस्तुति है कि इस बहाने हम सबको एक दूसरे के साथ मिल बैठने का और अपने गम को शेयर करने का, अपनी भावना को शेयर करने का, और आने वाले कल के लिए इंस्पिरेशन लेने का अवसर मिले। आप सब आए, हमारे साथ सीजी सर भी हैं और सभी लोग जुड़े वीकेंड डे के लिए। धन्यवाद। हम कार्यक्रम को बढ़ाते हैं। सबसे पहली प्रस्तुति फनीश मुकुंद राव ने शिकागो से करी थी। फनीश, थैंक यू वेरी मच। उन्होंने सितार के ऊपर वैष्णव जन बजाया। फनीश का भी इंदौर से संबंध रह चुका है। अब मैं आमंत्रित करूंगा सोनल शुक्ला जी को। सोनल। थैंक यू जितेंद्र जी। आप सभी को मेरा नमस्ते। पिछला कुछ समय हम सभी के लिए इमोशनली बहुत मुश्किल रहा है, और इस कठिन समय में मन की शांति और हौसला बढ़ाने के लिए हम कुछ प्रार्थनाएं प्रस्तुत कर रहे हैं। आप सब भी हमारा साथ दीजिएगा। ए मालिक तेरे बंदे हम, ऐसे हो हमारे करम, नेकी पर चले और बदी से टले, ताकि हंसते हुए निकले दम। ऐ मालिक तेरे बंदे हम, ये अंधेरा घना छा रहा, तेरा इंसान घबरा रहा, हो रहा बेखबर, कुछ ना आता नजर, सच सुख का सूरज छुपा जा रहा है, तेरी रोशनी में जो दम, तू अमावस को कर दे पूनम, नेकी पर चले और बदी से टले, ताकि हंसते हुए निकले दम। ऐ मालिक तेरे बंदे हम, जब जुल्मों का हो सामना, तब तू ही हमें थामना, वो बुराई करे हम भलाई भरे, नहीं बदले की हो कामना, बढ़ उठे प्यार का हर कदम, और मिटे बैर का ये भरम, नेकी पर चले और बदी से टले, ताकि हंसते हुए निकले दम। ऐ मालिक तेरे बंदे हम, बड़ा कमजोर है आदमी, अभी लाखों है इसमें कमी, पर तू जो खड़ा है दयालु बड़ा, तेरी कृपा से धरती थमी, दिया तूने हमें जब जन्म, तू ही झेलेगा हम सबके गम, नेकी पर चले और बदी से टले, ताकि हंसते हुए निकले दम। ऐ मालिक तेरे बंदे हम, ऐसे हो हमारे करम, नेकी पर चले और बदी से टले, ताकि हंसते हुए निकले दम, ताकि हंसते हुए निकले दम। धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद सोनल। आपने इन वर्ड्स में आई थिंक सारी भावनाएं आ जाती हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर कैप्चरिंग। जब भी ऐसे मौके आते हैं तो सबसे
पहले ध्यान आता है अपने परिवार के वरिष्ठ की तरफ, क्योंकि वो हमें मार्गदर्शन कर सकते हैं, हमें संबल दे सकते हैं। तो मैं विमल जी सोडानी, जो हमारे फ्रेंड्स ऑफ एमपी के वरिष्ठ हैं, उनसे आग्रह करूंगा कि वो 2 शब्द हमें कहें। विमल जी प्लीज। विमल जी आप अनम्यूट कर लेंगे। Can you hear me now? हाँ प्लीज गो अहेड। धन्यवाद जितेंद्र जी। वास्तव में आज का अपना मिलन, वैसे तो हमेशा हंसते खिलते और हंसी मजाक करते हुए हम जब भी हमारे कार्यक्रम होते हैं, परंतु वास्तव में इट्स रियली रियली ग्रेव सिचुएशन। हम सभी में से हम सभी लोगों ने अपने परिवार के लोगों को, अपने मित्र मंडल के लोगों को, अपने रिश्तेदार में किसी न किसी को यदि वास्तव में सब बताना शुरू करें तो इट विल बी वेरी वेरी डिफिकल्ट। यू ऑल नो दैट। तो मैं सभी को नमस्कार करता हूँ। नाउ बिफोर आई स्पीक, लेट अस हैव 30 seconds of silence and pay homage to all who lost their lives. As you all know, that the entire world, especially India, our motherland, is in the midst of a brutal second wave of COVID-19, and the situation is becoming very grave. We all are very much concerned and living under constant worry for the well-being of our near and dear ones. Many have lost their loved ones. We all at Friends of MP are in together to provide inspiration and solace to those who are under distress. We all hope and pray that this situation gets under control so that India can emerge from this crisis soon. In the calamity situation, the prayers, what you are already conducting, go a long way and greatly helps in healing process. God, you are our comfort and strength in time of sudden disaster, crisis, and chaos. Let us pray together to Almighty God for the health and wellness of everyone back home. To our loved ones, जहां हो जैसे हो स्वस्थ व खुश रहो और खुश रहना। तुम्हारा मिलना नहीं, तुम्हारा होना जरूरी है। धन्यवाद। थैंक यू विमल जी। आई थिंक आपने जो आखिरी के 6 वर्ड बोले, ये शायद हम सब के लिए जो पिछले 1.5 साल 2 साल या कितने भी समय से इंडिया नहीं गए हैं, कि तुम्हारा होना तुमसे मिलने से ज्यादा जरूरी है। तो रियली टच बाय दैट। कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। और जब कठिनाई हो तो आशा की किरण चाहिए, और आशा सबसे अच्छी होती है हमारी अगली जनरेशन में, बिकॉज दैट गिव्स अस द कंफर्ट, दैट गिव्स अस द कॉन्फिडेंस फॉर द फ्यूचर। तो अब हमारे युवा कलाकार ओजस श्रीवास्तव को मैं बुलाता हूं। ओजस, आप अपनी प्रस्तुति दीजिए। नमस्ते। मैं आपको एक प्रार्थना सुनाने जा रहा हूँ। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना, हम चले नेक रास्ते पे हमसे
इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना। दूर अज्ञान के हो अंधेरे, तू हमें ज्ञान की रोशनी दे। हर बुराई से बच के रहे हम, जितनी भी दे भली जिंदगी दे। बैर होना किसी का किसी से, भावना मन में बदले की होना। हम चले नेक रास्ते पे हमसे, भूल कर भी कोई भूल होना। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना। हम न सोचे हमें क्या मिला है, हम ये सोचे किया क्या है हर पल। फूल खुशियों के बांटे सभी को, सबका जीवन ही बन जाए मधुवन। ओ अपनी करुणा का जल तू बहा के, कर दे पावन हर एक मन का कोना। हम चले नेक रास्ते पे हमसे, भूल कर भी कोई भूल होना। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना। हर तरफ जुल्म है, बेबसी है, सेमा सेमा सा हर आदमी है। पाप का बोझ बढ़ता ही जाए, जाने कैसे ये धरती थमी है। बोझ ममता से तू ये उठा ले, तेरी रचना का ये अंत होना। हम चले नेक रास्ते पे हमसे, भूल कर भी कोई भूल होना। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना। नमस्ते और धन्यवाद। बहुत अच्छे ओजस। ये बिल्कुल सच कहते हैं कि बच्चों की प्रार्थना भगवान बिल्कुल सुनता है। तो आपकी प्रार्थना हम सब की तरफ से ऊपर वाले के पास जरूर जाएगी, और इंडिया में अपने जितने रिश्तेदार लोग हैं, सब घर वाले, पूरे देश के लिए जरूर परिस्थिति बदलेगी। ओजस के बाद में मैं चाहूंगा, हमारे साथ में मेडिकल फ्रेटर्नी की तरफ से हमारे वरिष्ठ डॉक्टर काकानी जी भी हैं। कैन आई रिक्वेस्ट काकानी जी टू प्लीज से अ फ्यू वर्ड्स।
हाँ। I think your mic is not connected. Yeah. Okay, so let's do this. काकानी जी, मैं आपके पास बाद में आता हूँ. हमारे साथ में न्यूयॉर्क के काउंसिल जनरल रणधीर जी जायसवाल भी हैं. Jeet, can we have Ranveer ji, please? Yeah. Council General sir, please go ahead. मध्य प्रदेश के दोस्तों को मेरा नमस्कार. भारतीय काउंसलावास की तरफ से आप सबको हमारा प्रणाम. आज का मौका, आज का ये सभा कुछ अलग है, क्योंकि हमारे बीच हमारे प्रियजन, हमारे अनुज, हमारे ज्येष्ठ इस कोरोना के महामारी की चपेट में आकर हमसे दूर चले गए हैं. बहुत दुख की बात है, इतने सारे दोस्त, परिवार के लोग हमसे दूर चले गए हैं. बड़ा अच्छा गीत गाया सोनल जी ने, ओजस ने. उन गीतों के जरिए, उन शब्द, उनके मतलब के जरिए, और हमारे लोग जो हमसे बिछड़ गए हैं उनके यादों के जरिए, उनके आदर्शों के जरिए अब हमको अपना जीवन आगे ले जाना है. जितेंद्र जी, आपने ये कही कि दवा तो आप नहीं दे सकते, दुआ ज़रूर दे सकते हैं. मैं तो ये कहूँगा कि जो मैंने देखा है यहाँ से, दुआ भी लोग यहाँ दे रहे हैं और दवा भी भेज रहे हैं. जिस प्रकार का भाव भारतीय समुदाय के बीच में मैंने यहाँ देखा है पिछले कई दिनों में, कई सप्ताह में, उसको शब्दों में बयान करना मुश्किल होगा. यहाँ पर डॉक्टर वर्ग, समुदाय के लोग, यहाँ के सरकार, अमेरिका के लोग जिस तरह से आगे आकर हम लोगों की मदद के लिए इतना कुछ किया है, उसके लिए तहे दिल से मैं आभार प्रकट करना चाहता हूँ. आज समय है, ऐसा घड़ी शायद कहते हैं कि इतनी बड़ी महामारी 1918 में आई थी, जो 100 साल से ऊपर हो गया. ऐसे मौके पर हौसला रखना होता है, एक दूसरे का हाथ पकड़ना होता है, साथ चलना होता है. थोड़ा करुणा की ज़रूरत होती है, थोड़ी प्रार्थना की ज़रूरत होती है. घड़ी बहुत मुश्किल है, लेकिन मेरा ये मानना है कि हम लोग एक ही रास्ते इससे उभर आ सकते हैं, इस महामारी से, कि हम एक दूसरे का हाथ थामें. हम लोग एक साथ अपने प्रियजनों को याद करें और वो सब करें जो हम इस महामारी को पीछे छोड़ के हम आगे निकल सकते हैं. मैं एक बार फिर से आप सभी लोग का, जिन्होंने भारत में लोगों का मदद किया है और करते रहे हैं, कर रहे हैं, फिर से आप सबका धन्यवाद देता हूं. और कौंसलावास की तरफ से मैं आपको ये आश्वासन देना चाहता हूं कि जो भी आपको अगर दिक्कत आए, रिलीफ मटेरियल या वहाँ मदद भेजने में, उसके लिए हमसे आप ज़रूर बात करें. और हम लोग आपको, जो हमारे पास गाइडेंस है, हम लोग लगे हुए हैं दिन रात यहाँ पर, दुनिया भर में, सब जगह, हर देश में, जहाँ से जो कुछ हो सकता है. आपको पता है कि ये तो आपदा की स्थिति है. पैसा है लेकिन सामान नहीं है. सामान, ऑक्सीजन प्लांट्स नहीं है, बाहर से मंगाया जा रहा है. रेमडेसिविर की दवाई है जो हमारे यहाँ हिंदुस्तान में बनती है, 7 बड़े बड़े कंपनियां उसको बनाती हैं. 70,000 वायल्स, डोजेज हम लोग रोज बनाते हैं, लेकिन वो भी पर्याप्त नहीं है. हमको कम से कम 2 लाख 3 लाख डोज चाहिए. उसके लिए हम लोग जहाँ से भी मिल सकता है, इजिप्ट से, अमेरिका से, बांग्लादेश से, और भी जगह जहाँ जहाँ बनता है, उज़्बेकिस्तान से, वहाँ से
हम लोग उसकी पूर्ति कर रहे हैं। मैं आपसे आग्रह करूंगा कि जिस हद तक आप लोगों का सहायता करें, जिस हद तक आप उनका हाथ पकड़े, हाथ थामे, यही घड़ी है इसके लिए, और इसकी हम लोग को सबको ज़रूरत है। रोज़ हर घड़ी चिंता होती है, लोग बात करते हैं, हम बात करते हैं, हमारे परिवार हैं वहाँ पर, कल क्या होगा नहीं होगा, थोड़ा डर सा लगता है, लेकिन इस मुश्किल घड़ी से हम लोग ज़रूर बाहर उभर के आएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच संदीप जी। आप काउंसिल जनरल तो हैं, लेकिन मध्य प्रदेश और फ्रेंड्स ऑफ एमपी के अभिन्न मित्र हैं, और ये आपका जो सलाह है, और हम लोग भी अपने अपने रूपों में, आज का विषय नहीं है, लेकिन सभी लोग प्रयास कर रहे हैं मदद जुटाने की, दवाएं जुटाने की। हम लोगों के ग्रुप में से कई लोगों ने कंसंट्रेटर ऑलरेडी भेजे हैं, दवाइयों का प्रयास चल रहा है, फंड्स का प्रयास चल रहा है, तो सभी लोग अपने रूप में कार्यरत हैं। और अब चूंकि जैसे आपने कहा कि ये बादल छटेंगे, तो उसी तर्ज में मैं बुलाना चाहूंगा हमारे अगली प्रस्तुति के लिए गौरी पांडे जी को। गौरी प्लीज, एंड थैंक यू सीजी सर फॉर योर काइंड वर्ड्स। नमस्कार सभी को, मेरी आवाज आ रही है? जी, तो सबको मेरा एक बार फिर से नमस्कार। और जैसा कि कहते हैं कि रात कितनी भी अंधेरी क्यों ना हो, सुबह तो जरूर आती है, और पॉजिटिविटी में बहुत ताकत है, ये भी हम सब जानते हैं। तो फिर उसी पॉजिटिविटी के नोट को आगे बढ़ाने के लिए, उसको एनफोर्स करने के लिए एक ऐसा गीत हम प्रस्तुत करने जा रहे हैं जिसके शब्दों में एक आशा है। तो शब्दों पे ध्यान दें, म्यूजिक में नहीं गा सकते। ओजस ने कितना प्यारा गाया म्यूजिक के साथ, कुछ टेक्निकल डिफिकल्टी से कारण म्यूजिक तो नहीं, बट शब्द इसके इतने प्यारे हैं कि आई एम श्योर ये जरूर एक पॉजिटिविटी लाएगा जो भी सुनेगा उसके लिए। सो हियर गोज। कहाँ तक ये मन को अंधेरे छलेंगे, उदासी भरे दिन कभी तो ढलेंगे। कहाँ तक ये मन को अंधेरे छलेंगे, उदासी भरे दिन कभी तो ढलेंगे। कभी सुख कभी दुख यही जिंदगी है, ये पतझड़ का मौसम घड़ी दो घड़ी है, ये पतझड़ का मौसम घड़ी दो घड़ी है। नए फूल कल फिर डगर में खिलेंगे, उदासी भरे दिन कभी तो ढलेंगे। भले तेज कितना हवा का हो झोंका, मगर अपने मन में तू रख ये भरोसा, मगर अपने मन में तू रख ये भरोसा, जो बिछड़े सफर में तुझे फिर मिलेंगे, उदासी भरे दिन कभी तो ढलेंगे। कहे कोई कुछ भी मगर सच यही है, लहर प्यार की जो कभी उठ रही है, लहर प्यार की जो कभी उठ रही है, उसे एक दिन तो किनारे मिलेंगे, उदासी भरे दिन कभी तो ढलेंगे। कहाँ तक ये मन को अंधेरे चलेंगे, उदासी भरे दिन कभी तो ढलेंगे। थैंक यू वेरी मच। बहुत बढ़िया गौरी, बहुत बढ़िया। और ये आपने Thank you. सबके मन की बात, हमें जरूर दुख है, सबके मन भारी हैं, लेकिन
the world moves on and we all look forward to the tomorrow. वाकई उदास से भरे दिन कभी तो ठलेंगे. और उसी तर्ज पे मैं डॉक्टर काकानी जी को थैंक यू वेरी मच गौरी फॉर सच अ ब्यूटीफुल वर्ड्स एंड रेंडरिंग. Can I now request Dr. Kakani ji, please? Thank you so much. I'm sorry about the technical difficulty earlier. I want to thank all the volunteers of Friends of MP for organizing this. There's so much talent among us. I mean, I'm more than impressed. And I want to thank Honorary Consul General Saab making time out of his busy schedule. Few things. We are all in deep pain to see the problems in India. And we all keep praying that these problems come under control soon, and hope the supplies and the logistics issues will get sorted out soon. I personally want to salute all the essential workers, the nurses, the ambulance drivers. I cannot classify them, but all the essential workers, including CG Saab, for all the work that you are doing to save lives. From a medical perspective, I just want to share that even though our understanding of this disease has improved significantly over the last 12 months, we still do not fully understand the biology of this disease. And, we don't know if America is going to have another wave. So I please encourage everyone to get a vaccine whenever you can. And any vaccine is better than no vaccine, okay? And almost 99.999% situations, getting a vaccine is better than not getting a vaccine. I also encourage you to please continue the social distancing and the indoor masks. Yes, outdoor you can relax a little bit. The other thing I wanted to share was that if I can be of any help to any member of Friends of MP, please do not hesitate to contact me. Jitanji and other leaders of Friends of MP have my direct information, or you can reach me through email info.licent.org, and I will promptly contact you back and try to assist in whatever way I can. In terms of today's meeting, the only thing I can add is only time is the greatest healer. When we all left India, and I left about 30 years ago, on personal level, we have all had situations when we thought, why did I leave India? Why did I leave Indore? Why did I leave MP? Maybe I was better off there. But we never all collectively felt this way like we feel now, that, what we can do. But the only thing, that will hopefully heal this is time. In the meantime, I request all of you to please cherish the memories you have of your family members and enjoy the family. Again, I want to end by saying this too shall pass, and we will overcome. And, I do pray that Sarve Santu Niramaya, Sarve Bhavantu Sukhinam. And I want to thank you again, and please do not hesitate to call me anytime if I can be of any assistance. Thank you for organizing. Thank you very much, Dr. Saab. And, for both the medical part of it and also the fact that, the golden words, which probably mean most at this time, that this too shall pass. We have our old colleague, my previous colleague, Sarvesh, also, we learned this line first time after 2001, the World Trade Center. And since then, we have remembered those lines in New York. But हम और जैसा आपने कहा, हमको आगे की तरफ बढ़ना है, तो मैं अब एक वापस we go back to our youth, and can we have the small presentation by Avi Jain to set the mood on the positive note? Can we have the presentation by Avi, please?
वाओ अभी, वेरी नाइस, एंड वाकई हम होंगे कामयाब. सो दैट गिव्स अस द इंस्पिरेशन टू ऑल ऑफ अस. मध्य प्रदेश के कवि हैं बाल कवि जी, उनकी एक 2 लाइनें हैं. यदि अंधकार से लड़ने का कोई संकल्प कर लेता है, यदि अंधकार से लड़ने का कोई संकल्प कर लेता है, तो एक अदना सा जुगनू भी अंधकार हर लेता है. तो एक अदना सा जुगनू भी अंधकार हर लेता है. Let me on those notes call our colleague, ex-colleague and friend Sarvesh Jain, please, to share his thoughts. Sarvesh. नमस्कार. जैसा हम सब जानते हैं, हम अपने इस जीवन काल की सबसे बड़ी और सर्वव्यापी महामारी से गुजर रहे हैं. इस आपदा से पूरे विश्व में बहुत जनहानि हुई है और लगातार सुनने में आ रही है. हमारे बीच कुछ परिवारों ने अपने परिजनों को खोया है और लगभग हम सभी अपने कई जानकारों के लिए श्रद्धांजलि दे चुके हैं और ये सिलसिला अभी खत्म नहीं हो रहा है. हम सब पंच परमेष्टि भगवान से हाथ जोड़कर ये प्रार्थना करते हैं कि सभी दिवंगत आत्माएं मोक्ष मार्ग की यात्रा में रत रहकर मोक्ष प्राप्त करें. ऐसा कहा जाता है कि दुख और व्यथा को कम करने के लिए धर्म की राह सबसे श्रेष्ठ है. तो मैं अगले कुछ सेंटेंस में एक अलग नजरिया इस आपदा को सहने के लिए देना चाहता हूँ. जैसे हम इन दिनों ये स्वाभाविक सोचने में आ रहा है कि ये सब कुछ गलत हो रहा है, भगवान अपने भक्तों से नाराज हो गए हैं, भगवान अपने भक्तों को क्षमा करें, भगवान को अपना चमत्कार और प्रभाव दिखाना चाहिए, ऐसा कठिन समय भगवान क्यों दिखा रहे हैं, इत्यादि इत्यादि. ऐसे विकल्पों, ये ऐसे और 1000 विकल्प हो सकते हैं, पर एक्सक्यूज मी, सीरीज रिएक्टिंग. ऐसे हजारों विकल्प हमें आ सकते हैं, बट इन विकल्पों से कभी कोई परिवर्तन नहीं आएगा. 3 लोगों के संपूर्ण द्रव्य की पर्याय चेंज होती है और ये सारी एक व्यवस्था के निर्धारित है. जीवों के कर्म सिद्धांत पर आधारित इस जगत में आने और जाने की व्यवस्था भी व्यवस्थित है. जीव एक गति से दूसरी गति में आने जाने की इस व्यवस्था में बदलाव या सुधार किसी की इच्छा पर निर्भर नहीं है. हम सब कुछ एक सुनिश्चित व्यवस्था के आधार पे हैं और इसी के आधार पे जगत में सारे कार्य हो रहे हैं. भगवान अर्थात वीतराग सर्वज्ञ देव जगत की इस व्यवस्था के मात्र ज्ञाता और दृष्टा हैं. वे जगत के अकर्ता और अभोक्ता हैं, वो कर्ता हर्ता नहीं है. तो जीवन में जो भी अच्छा बुरा सुबह शाम घटित हो रहा है वो जीव के स्वयं के भावों के आधार पर और संचित कर्मों से जुड़ी व्यवस्था का परिणाम है. हम अपने कर्मों के सिवाय जीव को कोई भी कुछ फल नहीं दे सकता है. तो मैं आशा करता हूं कि हम सभी भगवान के बताए इस कर्म सिद्धांत को भली भांति समझें और उसी से शांति प्राप्त करें. प्रत्येक जीव के आने जाने का समय सुनिश्चित है और उसमें उसकी कोई साझेदारी नहीं है और यह सब कुछ अटल है और यही जैन दर्शन का मूल सिद्धांत है. तो इन विपरीत परिस्थितियों में मैं यही प्रार्थना करूंगा कि हम सब सतर्क, सावधान, सुरक्षित रहते हुए पूरी सहिष्णुता से समता और शांति का जीवन जिएं, डरें नहीं और न किसी प्राणी मात्र को डराएं. सो लेट अस लिव एंड लेट लिव. और अपनी पूरी कोशिश से किसी भी परिजन को या अननोन पर्सन को जो भी हम हेल्प पहुंचा सकते हैं सारे संसार में, हर किसी को, इवन बियॉन्ड बाउंड्रीज इंडिया, और वी मे इवन हैव सम मोर कंट्रीज इमर्जिंग. सो व्हाटएवर वी कैन डू सिटिंग हियर वी शुड डू. बहुत बहुत आभार. Thank you very much, Sarvesh ji, for bringing the spiritual perspective. जैन धर्म हो या गीता हो या बाकी भी जो धर्म ग्रंथ जिसके भी हो, है सब कर्मों का फल. और शायद जो आपने बात बोली कि जिस रूप में जो जैसे मदद कर सकता हो वो उसे करनी चाहिए और एक दूसरे को मदद की तरफ तत्पर रहें.
हमने कार्यक्रम की शुरुआत गांधी जी के वैष्णव जन से की थी, तो अब ये जो फॉर्मल है इसके कंक्लूजन की तरफ वापस गांधी जी के ही की जो बहुत पसंद लाइनें थी उसके लिए मैं आमंत्रित करूंगा, और उसके एंड तक आते आते सभी से आग्रह करूंगा कि सब लोग उस संकीर्तन में जुड़ सकते हैं, और फिर उसके बाद में देन वी विल ओपन द फ्लोर आल्सो, आवर फॉर्मल प्रोग्राम विल कंप्लीट विद दैट एंड देन वी विल हैव द फ्लोर ओपन। सिर्फ उस समय एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि आज का मौका सिर्फ सब दिवंगत को ध्यान करने का है, बाकी व्यवस्था के ऊपर विवेचना और बाकी सब चीजों की चर्चा हम किसी और दिन कर सकते हैं। बट उसके पहले रेणु अयाचित विथ द चिर परिचित। रेणु प्लीज गो अहेड। थैंक यू। और बाद में सब लोग जुड़ सकते हैं जब रेणु और सोनल सबको बुलाएंगे तब। प्लीज गो अहेड। जी, so as we all know that we are going through a very tough time, so जब कुछ भी काम नहीं करता है तो we have only him to look up to, so let's all join together. रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। सीताराम सीताराम, भज प्यारे मन सीताराम। सीताराम सीताराम, भज प्यारे मन सीताराम। रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। सुंदर विग्रह मेघश्याम, गंगा तुलसी शालिग्राम। सुंदर विग्रह मेघश्याम, गंगा तुलसी शालिग्राम। रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। भद्रगिरीश्वर सीताराम, भगत जना प्रिय सीताराम। भद्रगिरीश्वर सीताराम, भगत जना प्रिय सीताराम। रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। जानकी रमणा सीताराम, जय जय राघव सीताराम। जानकी रमणा सीताराम,
रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। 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 थैंक यू वेरी मच रेनू, बहुत बहुत धन्यवाद। जिन्होंने सबने प्रस्तुति दी, उन्होंने वीकडे में समय निकाला, उनके लिए, और बैक एंड टीम में अजीत, विभूति और विजय लक्ष्मी, उनको, और सभी लोग जिन्होंने यहाँ शरीक हुए, उन सबको, और सबसे पहले जिनके परिवार में क्षति हुई, उन दिवंगत आत्माओं को पुनः हमारी अश्रुपूरित श्रद्धांजलि। हम जिनकी भी मदद कर सकते हैं और करते रहेंगे, हर व्यक्ति। यहाँ पे भी कुछ लोग हैं, मैं नामों में नहीं जाऊंगा, जिन्होंने अपने बहुत करीबियों को खोया है। तो ये मानिए कि आप सबके लिए ये प्रार्थना सभा है, और आज आपके जो भी निकटस्थ जो अब इस दुनिया में नहीं है, उनको ये हम सब की तरफ से श्रद्धांजलि है, और आपके परिवार के लिए। अब मैं चाहूंगा, नाउ द फॉर्मल प्रोग्राम नाउ कम्स टू एन एंड, बट बिकॉज वी आर ऑल हियर, वी कैन ऑल कम ऑन द गैलरी मोड, और जो भी अपनी बात कोई और कहना चाहे अपने किसी दिवंगत के बारे में या अपने कुछ अनुभवों के बारे में। जैसा मैंने कहा, आज हम व्यवस्था में क्या परेशानियां हुई या बाकी जो डोनेशन एफर्ट है उसकी चर्चा कुछ और करेंगे। बट आप कोई भी और अपने विचार शेयर करना चाहते हो, जैसे कुछ साथियों ने किए, विमल जी ने, काकानी जी ने, सर्वेश ने, तो प्लीज नाउ द फ्लोर इज ओपन, यू कैन जस्ट रेज योर हैंड एंड अजीत एंड टीम विल गिव द unmute you. Please go ahead. Anybody would like to say anything, please feel free.